आ रहा हूँ यार वो मिष्टी दोई से पेट खराब हो गया है यार। यार हमारे कमिश्नर साहब ना ऊपर ऊपर से सख्त लगते हैं लेकिन दिल के बहुत बुरे हैं। दो बुरे। चल एक मिनट फोन आ रहा है यार। डॉली का फोन है। हेलो डॉली। क्या क्या क्या? हाँ डॉली। मानव, क्या हम अभी मिल सकते हैं? कुछ कहना था तुमसे। वैसे कुछ कहना तो नहीं चाहती, पर क्या करूं, रहा भी तो नहीं जा रहा, तो कुछ तो कहना पड़ेगा ना। बस डॉली बस, मैं समझ गया, मैं आ रहा हूँ। सुना यार, डॉली मुझसे कुछ कहना चाहती है। जरा एक बार रेस्टोरेंट होते हुए जाते हैं ना? बिल्कुल भी नहीं। हो सकता है आयशा भी तुझसे कुछ कहना चाहती हो। चल। मानव, कितनी बार कहा है कि गाड़ी आराम से चलाया करो, एक्सीडेंट हो सकता था अभी। एक्सीडेंट लापरवाह लोगों के होते हैं, खिलाड़ियों के नहीं। कुछ कहा आपने? नहीं। मुझे क्यों ऐसा लगा कि आपने आ कहा? मैं क्या तुमसे आ कहूंगा? वो भी है। कोई जगह है साइकिल छोड़ने की? ऐसे लापरवाह लोगों की वजह से एक्सीडेंट होते हैं। मानव, डाली ज्यादा प्यार करना डाली। मानव कहाँ जा रहा है वहां? मानव, तू मेरी बात क्यों नहीं सुन रहा? पर मानव, मानव नींद में चल रहा है क्या? चल इधर। शांत हो जा। आदि आदि खुद यार, मीरा जी इतनी लंबी कैसे हो गई? वो सीढ़ियों पे चढ़ी हुई है यार। सीढ़ी सीढ़ी पे कर क्या रही है? अभी ये सब क्या कर रहा?
क्या कर रहा है मानव? चल देखते हैं इसमें। क्या मम्मा ये क्या कर रहे हो आप सुबह-सुबह? क्या है यार? मस्त है ना? ये कॉर्नर का स्टूडियो ना, वहां से फोटोशॉप करवाई मैंने। अरे सुष्मिता को कहानी बता रहे हैं ना हम लोग की, तुम दोनों की शादी मेरी 2 बेटियों से हो रही है, तो मैंने सोचा उसमें थोड़ी सी रियलिटी लाते हैं, तो ये फोटोग्राफ्स यहाँ पे लगवा दिए। क्या मुंह क्या देख रहे हो मेरे? चलो, बहुत तैयारियां करनी है, बहुत अच्छी तस्वीर है, और तुम दोनों भी जल्दी से नहा लो। आप प्लीज चलो, जरूर चलो। क्या करें यार, अब एक हफ्ता आयशा के साथ एडजस्ट करना पड़ेगा और मुझे भी यार डॉली के साथ एडजस्ट करना पड़ेगा। देख भाई, याद रखना, डॉली तेरी भाभी है और आयशा तेरी। हाँ है संयम, कंट्रोल, पिंकी प्रॉमिस। ये क्या है? पिंकी कौन है? मुझे नहीं पता यार, लेकिन ऐसे करते हैं पिंकी प्रॉमिस। ऐसे करूं? हाँ, ये हो गया, ये पिंकी प्रॉमिस हो गया। पिंकी प्रॉमिस ऐसे, ये वाला प्रॉमिस भी। हाँ अरे क्या यार, खाया जा रहा है। बर्तन तो ठीक से साफ हो रहे हैं ना? क्या कर रहे? अरे अभी तुमने तो पूछा कि बर्तन तो ठीक से साफ हो रहे हैं कि नहीं, तो वो कपड़ा गंदा हो गया बर्तन साफ करते करते, तो सोचा कि साफ शर्ट के साथ बर्तन ज्यादा साफ हो जाएंगे। छोड़ छोड़ छोड़। भाई काम करो अपना, खड़े क्यों हो गए हो? नहीं, मैं बस एक चीज सोच रहा था, बड़ा मतलब इतना कमाल का तू शेफ है, मुझे पता नहीं था। तुम्हारे हाथों में जादू है यार, जादू। कमाल है। बड़े इतने बड़े बड़े मास्टर शेफ मेरे पैर यूं ही नहीं छूते। रात को देखना, ऐसा चाइनीज खाना बनाऊंगा ना, चाइनीज भी खा के खाएंगे। ये कैसे बनाया? मुझे नहीं पता था कि सांझा चूल्हा रेस्टोरेंट वाले चाइनीज भी बनाते हैं। तो क्या हुआ? सब पे इंप्रेशन तो पड़ गया ना? 3000 का इंप्रेशन? कौन से मेरे बाप के पैसे थे? मेरा वॉलेट तेरे पास कैसे आया? दोस्त, मेरे प्यारे दोस्त, दुश्मन? एक पुलिस वाला होकर दूसरे पुलिस वाले के पॉकेट में डकैती डालते हो, तुझे शर्म नहीं आती? चीप काम करता तू। चल निकाल मेरे 3000 रुपए, निकाल। 3000 कौन सा यार? 1500 मिलेंगे, 50-50 तो होगा। क्यों? क्योंकि वी आर पार्टनर्स। इस पार्टनरशिप की तुम्हें, चल ठीक है 1500 निकाल, अभी निकाल मेरे 1500। अभी नहीं है यार, जैसे ही सैलरी मिल जाएगी ना। अच्छा ठीक है, तब भी नहीं दूंगा। ओके मामा, बाय बाय मॉम। ये लोग कहाँ जा रहे हैं? ए रुक, मुझे भी तो लेके चल यार, उतार यहाँ से। ऑफ कोर्स, तू मेरा क्यूट बेबी जो है, आजा आजा मेरे बाबू। चल। क्या करता है यार, लग जाती है अभी। हाय, हेलो। डिब्बे में डिब्बा, डिब्बे में खरगोश, आपको देखकर उड़ गए होश। क्या है? दूध से बनी मलाई, मलाई से बनी कुल्फी, पुराना माने तो ले ले एक और सेल्फी। आप दोनों हमेशा ये ऐसे ही बात करते हैं? ट्रेन के डिब्बों में होती है बड़ी दूरी, भाई की बात भाई हमेशा करता है पूरी। सेल्फी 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 सेल्फी। हेलो मेरी प्यारी भाई। मम्मी के रूल्स याद है ना? सासू माँ के रूल सासू माँ के सामने ही वैलिड रहेंगे, और वैसे भी यहाँ पर मैं अपनी टेम्पररी बीवी को ये परमानेंट जोकर से बचाने आया हूँ। हेलो 50-50 आधे अधूरे। तुम लोगों को क्या लगता है, तुम लोग मेरे से बहुत ज्यादा स्मार्ट हो ना? होता है बर्थडे तो कटता है केक, स्मार्ट होते हैं डबल, बेवकूफ होता है एक। ओह ऐसी बात है, तो ठीक है, एक काम करते हैं, एक गेम खेलते हैं।
मैं तुम लोगों से एक सवाल पूछता हूँ, अगर तुम लोगों ने सही जवाब दे दिया यानी कि तुम लोग स्मार्ट हो, तो तुम्हें मिलेगा डॉली के साथ एक कॉफी पीने का मौका। लेकिन अगर तुम लोगों ने सही जवाब नहीं दिया और तुम लोग स्मार्ट नहीं हो, तो तुम्हें 10 किलोमीटर की दौड़ लगानी पड़ेगी। बोलो मंजूर है? ओके, तो ये रहा सवाल। एक बस डेपो से खाली निकलती है। अब पहले स्टॉप पे उसमें 10 आदमी चढ़ते हैं, 10 औरतें चढ़ती हैं, 4 बच्चे चढ़ते हैं। अगले स्टॉप पे 4 आदमी चढ़ते हैं, 2 आदमी उतर जाते हैं। अब बताओ बस। कल रात मिश्रा जी ने छत पे सुखाए अपने कच्चे। बस में थे 6 आदमी, 3 औरतें और 4 बच्चे। तुम लोगों का कैलकुलेशन तो करेक्ट है, लेकिन सवाल तो सुन लो। मेरा सवाल है, अब बताओ बस कितने स्टॉप पर रुकी? नहीं पता? इसकी गिनती नहीं की? अरे रे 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 रे, मतलब तुम लोग स्मार्ट नहीं हो, तो 10 किलोमीटर दौड़ना पड़ेगा। On your marks, get set, go! देखा, ऐसे मुश्किल टाइम पे नकली पति काम आया ना। नकली पति पे असली अत्याचार, घरेलू हिंसा। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.